नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त रविंद्र शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ज्ञान सागर। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने बताया खांसी होने के मुख्य कारण कौन से हैं, खांसी होने के लक्षण क्या हैं और खांसी होने के प्रकार क्या हैं। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी होने पर कौन से आयुर्वेदिक और घरेलू उपायों के द्वारा उसे आसानी से दूर किया जा सकता है। तो दोस्तों, शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। पर दोस्तों, मैं कहना चाहूँगा कि यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे नए नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। दोस्तों, पहला उपाय है नमक के पानी से गरारा करना। दोस्तों, यह एक साधारण उपाय है जो कि हर घर में किया जाता है। इसमें आपको क्या करना है, गर्म पानी करना है, उसमें थोड़ा सा नमक डालना है। आपको आधा चम्मच या 1 चम्मच नमक डाल लिए। उसके बाद उस पानी को ठंडा कर लें, मतलब गुनगुना पानी करें और उससे गरारा करना चाहिए। ऐसा अगर आप दिन में 2 या 3 बार करते हैं तो इससे गले की खरांश मिटती है और खांसी में भी बहुत हद तक आपको रिलीफ मिलती है। दोस्तों, इसके अलावा एक उपाय है शहद का इस्तेमाल करना। दोस्तों, 2 चम्मच आप शहद इसमें ले लें और उसमें 1 चम्मच नींबू का रस मिला लें या फिर अदरक का रस मिला लें या फिर नींबू और अदरक दोनों के रस मिला लें। इनको अच्छी तरह से मिश्रण बना लें और उसका जो है आपको दिन में 2 या 3 बार सेवन करना चाहिए। जैसा कि आप जानते हैं, शहद में और नींबू में एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं, जिससे कि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और आपकी खांसी जुकाम में आपको बहुत ही राहत मिलती है। दोस्तों, इसके अलावा काली मिर्च का आपको सेवन करना चाहिए। काली मिर्च का आपको सेवन कैसे करना है वो हम आपको बता देते हैं। काली मिर्च पाउडर लेना है 1 चम्मच, उसके अलावा 2 चम्मच आपको शहद लेना है और 1 कप में गर्म पानी का लेना है। अब आपको ये सब चीज़ें एक जगह मिलानी है और फिर उसका आपको सेवन करना चाहिए कि दिन में कम से कम 2 या 3 बार इसका सेवन करें। काली मिर्च का शहद के साथ सेवन करना बहुत ही लाभदायक होता है। इसका स्वाद आपको अच्छा न लगे हो सकता है, लेकिन इसके सेवन से आपको खांसी में बहुत ही ज़्यादा राहत मिलती है। दोस्तों, इसके अलावा लहसुन का आप उपयोग कर सकते हैं। 1 या 2 कली आप लहसुन ले लीजिए। 1 गिलास आपको दूध लेना है। दूध के अंदर लहसुन को डालिए पीसकर और उसके बाद दूध को उबाल लीजिए। दूध को गुनगुना कर लीजिए और फिर इसका सेवन कीजिए। भले ही इसका स्वाद भी आपको अच्छा नहीं लगे, क्योंकि लहसुन डालने के बाद दूध का स्वाद आपको चेंज मिलेगा, लेकिन इसमें खांसी में बहुत ही राहत मिलती है, क्योंकि लहसुन में एंटी बैक्टीरियल, एंटीवायरल और दर्द निवारक गुण होता है। तो यदि आपको खांसी हो रही है और यदि आपके गले में दर्द है तो इससे आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों, आप आंवले का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको दमा, अस्थमा, खांसी जैसी प्रॉब्लम है तो आप शहद के साथ आंवले का जूस पी सकते हैं। यह एलर्जी और खांसी को बहुत हद तक कम कर देता है। आंवला में विटामिन सी होता है, जिससे खांसी से आपको राहत मिलती है। इसके अलावा आंवले में एंटीऑक्सीडेंट भी होता है, तो इससे आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों, इसके अलावा आप हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हैं। 1 गिलास बादाम या नारियल का दूध ले लीजिए। यदि यह अवेलेबल नहीं है तो आप साधारण दूध 1 गिलास ले लीजिए, उसमें 1 चम्मच हल्दी मिला लीजिए। दोस्तों, उसके बाद आपको इसका सेवन करना है। रात को सोते समय इसका आप सेवन कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपको खांसी में बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। हल्दी वाले दूध का सेवन लोग सालों से करते आ रहे हैं। यह ठंड और खांसी को ठीक करने वाला एक आसान और कारगर उपाय होता है। गर्म दूध गले को नमी देकर खराश को दूर करता है। वहीं हल्दी में एंटी बैक्टीरियल गुण होता है, जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया, जो पुरानी से पुरानी खांसी पर असर कर आपको राहत दिलाता है। दोस्तों, इसके अलावा आप दालचीनी का प्रयोग कर सकते हैं। चुटकी भर दालचीनी का पाउडर ले लीजिए और 1 चम्मच आपको शहद लेना है। उसके बाद इन दोनों को आपको मिश्रण बनाना है और शहद को और दालचीनी का मिश्रण को थोड़ा सा गर्म करना है। इसके बाद इसको आपको सिरप की जैसे 1 या 2 चम्मच आप दिन में इस्तेमाल करें। दालचीनी और शहद का मिश्रण खांसी के लिए बहुत ही उत्तम दवाई है। यह मिश्रण काफ़ी सुरक्षित है। दालचीनी में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होता है, जिससे कि आपको खांसी में बहुत ही राहत मिलती है। दोस्तों, इसके अलावा आप नींबू का इस्तेमाल करें। आधा चम्मच या 1 चम्मच नींबू का रस ले लीजिए और 2 चम्मच आपको शहद लेना है। गर्म पानी में आप इनको घोलिए और उसके बाद इसका इस्तेमाल कीजिए। दोस्तों, लौंग भी बहुत अच्छा रहता है। आप लौंग के तेल से सीने और नाक की मालिश कर सकते हैं। इससे आपको अस्थमा, साइनस और सर्दी जुकाम में राहत मिलती है। दोस्तों, इसके अलावा गुड़ का इस्तेमाल कीजिए। 1 गुड़ का टुकड़ा ले लीजिए,
आधा आप प्याज ले लीजिए, आधे प्याज के छोटे छोटे टुकड़े कर लें। अब इसे पीस कर गुड़ में मिलाकर खाएं। इसके सेवन आप दिन में 2 या 3 बार करें। गुड़ में मौजूद एंटी एलर्जेटिक गुण आपके फेफड़ों में जमे बलगम को निकाल देंगे, जिससे खांसी कम होती है और आपको सांस लेने में तकलीफ़ नहीं होती है। दोस्तों, इसके अलावा आप तुलसी का इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ पत्ते आप तुलसी के ले लीजिए, उनको अच्छी तरह धो लीजिए। धोने के बाद उसको आप पीस लें और उसमें थोड़ी काली मिर्च पाउडर मिला लें और उसके बाद उसका सेवन करें। क्योंकि सेवन आप करेंगे तो थोड़ा टेस्ट में आपको अलग लगेगा, तो आप उसमें आधा चम्मच शहद भी मिला सकते हैं। या फिर आप तुलसी के पत्तों को पानी के अंदर उबाल लीजिए और उसके बाद उसको उबालने के बाद जब वो बहुत हद तक उबल जाए, उसके बाद उसको छान कर उसका सेवन आपको करना चाहिए। दोस्तों, इसके अलावा आप ग्रीन टी का सेवन कर सकते हैं। ग्रीन टी के अंदर आप शहद भी मिला सकते हैं अपनी इच्छा के अनुसार, और उसका सेवन करने से आपको बहुत ही ज़्यादा राहत मिलेगी। दोस्तों, आज हमने आपको बताया कि खांसी को दूर करने के आयुर्वेदिक और घरेलू उपाय क्या हैं। पर दोस्तों, ध्यान रखें, कोई भी बीमारी हो उसका बचाव ही सबसे अच्छा आयुर्वेदिक उपाय होता है। तो दोस्तों, यदि हम बचाव रखेंगे तो हमें आयुर्वेदिक और घरेलू उपायों की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। तो हम अगले वीडियो में बात करेंगे कि खांसी से हम बचाव कैसे कर सकते हैं अपना। दोस्तों, यदि यह वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, और जो ज़रूरतमंद लोग हैं जो इस बीमारी से पीड़ित हैं या फिर जिनको एलर्जी होती रहती है, आपके जो भी जानकार हैं या रिश्तेदार हैं या दोस्त हैं, उन तक यह वीडियो शेयर करें। और दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि नए नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। धन्यवाद दोस्तों।